अभी जिंदा हूं तो बात कर लिया करो, मरने के बाद मैंने बात करनी शुरू की तो ताबीज बनवाते फिरोगे। चोट के घाव भर सकते हैं लेकिन शब्दों के नहीं, इसलिए मामला हमेशा मारपीट से सुलझाएं। तुम क्या जानो गम क्या होता, तुमने तो हमेशा थुक से ही फोटो चिपकाया है। एक बात पूछनी थी, जो इज्जत का सवाल होता है कितने नंबर का होता है? मेरा प्यार नजर क्यों नहीं आता? कहीं उसे मोतियाबिंद तो नहीं हो गया?